आज तो स्कूल में राशन खत्म हो गया। तो दोस्तों आज मेरे पास मेरे पापा का फोन आता है और पापा कहते, अरे सोनू बेटा आज हमारे खेत में हार्वेस्टर लगी है, तू जल्दी से ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर खेत पर आ जा। तो दोस्तों फिर मैं ट्रैक्टर ट्रॉली को लेकर खेत पर चला जाता हूँ और मैं खेत में जाकर देखता हूँ कि हार्वेस्टर ने तो सारी गेहूं काट दी है। और फिर मैं ट्रॉली में गेहूं भरवा कर मंडी जा ही रहा था कि तभी मेरे पास मेरा दोस्त आता है और वो बताता है कि हमारे गाँव के सरकारी स्कूल में राशन खत्म हो गया है और स्कूल के नन्हे मुन्ने बच्चों को भर पेट खाना नहीं मिल रहा। तो दोस्तों यह सुनकर मैं बहुत दुखी हो जाता हूँ और फिर मैं स्कूल के बच्चों को अपनी फसल का अनाज देने चला जाता हूँ और फिर मैं वहाँ सारी गेहूं की बोरी